अब लोग ऐसा कहते हैं कि बिल्ली रास्ता काट जाए हाँ, तो बहुत अशुभ होता है, आज तक सही बात है। ठीक है। आपकी काली बिल्ली अगर रात्रि में यानी कि सूरज ढलने के बाद अगर आपका रास्ता काट जाए तो अशुभ है। अच्छा, हमेशा नहीं? हमेशा नहीं। वही काली बिल्ली अगर आपके दिन उगने के साथ यानी कि सुबह 5 बजे से लेके 12 बजे दिन तक अगर आपका रास्ता काट जाती है तो अशुभ नहीं होता। अशुभ नहीं होता या अच्छा भी हो सकता है? अच्छा तो नहीं होता, अच्छा, लेकिन अशुभ नहीं अशुभ होता। नहीं होता। अच्छा अच्छा अच्छा, अशुभ कब होगा? जब सूर्य अस्त हो जाएंगे, समझ गए। ठीक है। उस वक्त पे जब सूर्य उदय से लेके दिन के 12 बजे तक अगर भूरी बिल्ली आपका रास्ता काट जाए तो उसका कहीं ना कहीं आपको नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। अच्छा।